સુરતના લસકાણા ખાતે માતાએ દીકરાને ઝેરી દવા પીવડાવી પોતે પણ ઝેરી દવા ગટકાવી લેતા માતાનું મોત થયું હતું જ્યારે દીકરાની હાલત ગંભીર છે સુરતમાં ફરી સામૂહિક આપઘાતનો બનાવ સામે આવ્યો છે જેમાં લસકાણા વિસ્તારમાં દીકરાને ઝેરી દવા પીવડાવી માતાએ પણ ઝેરી દવા ગટકાવી દીધી હતી જેમાં માતાનું મોતથી પછી હતું જ્યારે દીકરાની હાલત ગંભીર છે તો સામૂહિક આપઘાતનું કારણ હાલ અકબંધ છે બનાવની જાણ થતાં પોલીસ તળે દોડી ગઈ હતી અને તપાસ કરતા ચોત્રીસ વર્ષીય મહિલાએ સાત વર્ષના પુત્રને जैर पीउड़ाविया बाद फूटे पण जेर पीली धो होवानु सामने आळु छे हाल तो आम आ मामले पुलिस से गुना नोंधी तपास सात धरिज लस्कना पुलिस स्टेशन में कटोडरा गांव में मामा देव मंदिर के पास एक सामूहिक आपघात के प्रयास का बनाव बना है इसमें ऐसा है कि मां और एक बच्चा है माँ की उम्र 34 फोर ईयर्स है चौंतीस साल और बच्चे की उम्र 7 साल है माँ ने खुद ही सेल्फोस जहर पिया और बच्चे को दूध में पिला मिला के जहर को दिया आ, फिर दोनों को हॉस्पिटल लेके जाया गया और लेकिन इसमें माँ की डेथ हो गई और बच्चे ने अपने डाइंग डिक्लेरेशन में ये बोला कि उसको माँ ने आ, जहर पिलाया है इसमें हमने एक एक्सीडेंटल एक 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 डेथ और एक तीन के तहत फरियाद दाखिल कर रहे हैं और बाकी तपास चालू है कि किसी ने इसको फोर्सफुली या फिर इस तरह से तो नहीं पिलाया इसका भी तपास हम कर रहे हैं प्राथमिक ऐसा अभी पता चला है कि आर्थिक तंगी है और इसके हस्बैंड का भी पहले कोरोना में डेथ हो गया था और दूसरे हस्बैंड के साथ भी विवाद है इसका इसके चक्कर में इसने शायद ऐसा पिया है लेकिन इसके मोबाइल फोन को हम रिकवर करके इसमें हम बाकी तपास कर रहे हैं कि किसी ने दुष्प्रेषण तो नहीं किया